टुस QLS सिरप एक कफ सिरप है जिसका उपयोग आमतौर पर खांसी और सर्दी से राहत पाने के लिए किया जाता है। इसमें 3 मुख्य घटक होते हैं। 1. लेवोसल्बुटामोल, खांसी को रोकने में मदद करता है। 2. एम्ब्रोक्सोल, बलगम को पतला करता है ताकि वह आसानी से बाहर निकाला जा सके। 3. ग्वाइफिनीसिन, बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। उपयोग। प्लीज उपयोग जानने से पहले वीडियो को लाइक और मेडिसिन नॉलेज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सूखी और गीली खांसी दोनों में राहत, छाती में जकड़न, गले में खराश, बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद।